ठीक है। दवाई पिलाता है हमको हिचकिया आ जाता है। टॉनिक समझ के पियो, कफ सिरप। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस अभी सुबह के 10 बज रहे हैं और मैं अभी जस्ट वीडियो को एडिट करके और अपलोड पे लगा दिया हूँ। तो अभी वीडियो अपलोड भी हो रहा है इसी मोबाइल से और मैं इसी मोबाइल से शूट भी कर रहा हूँ। तो आज का जो प्लान रहेगा गाइस वो ये है कि आज मुझे बाल कटवाना था, क्योंकि मैं बहुत दिन से सोच रहा था बट मैं जा नहीं रहा था, क्योंकि मुझे थोड़ा सा बाल बड़ा करना था। बट अब मुझे लगता है कि अब बाल कटवा लेना चाहिए था, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अजीब सा बाल हो गया है। तो इसलिए आज मैं बाल कटवाने जाऊंगा। तो फिलहाल पहले क्या करते हैं, पहले आराम से अच्छा खासा फ्रेश व्रेश होकर ब्रश व्रश करके खा पी लेते हैं। उसके बाद आराम से जाएंगे बाल कटवा लेंगे। उसके बाद आके फिर नहा धोवा के फिर रेडी हो जाएंगे। ठीक है, तो चलो दिखाता हूँ, आ जाओ। शांति से धो रह रख। क्या अभी नहीं खाएंगे, बाल कटवा के आ जाते हैं उसके बाद खा लेंगे। क्या तो गाइज अभी फ़िलहाल मेरा नाश्ता हो गया है। तो अभी फ़िलहाल अब बचा हुआ है बाल कटवाने का। तो मैं सोचा हूँ कि अभी थोड़ा देर के बाद पापा भी जाएंगे ही अभी काम पे। तो मैं सोचा कि पापा के साथ ही स्कूटी से चल जाएंगे और उधर से आना होगा तो आने के लिए मैं उधर से टोटो या ऑटो पे आ जाऊँगा। तो इससे हो जाएगा कि इससे ज़्यादा नखरा नहीं होगा, आराम से इधर से भी चल जाएंगे और उधर से भी आने का आराम से आ सकते हैं। ठीक है, तो चलो थोड़ा देर इंतज़ार करते, फिर थोड़ा देर के बाद पापा जाएंगे तो साथ में निकल लेंगे। वैसे गाइस अभी मेरा बाल देखो कैसा हो गया है, अजीब सा। देखो मैं बोला था ना इस तरीके से जाता है, यहाँ से उठ रहा है और यहाँ से जाके मुड़ रहा है, मुड़ने के बाद फिर नीचे से सीधा उठ जा रहा है, इधर जाके यहाँ पे फिर उठ गया, यहाँ पे बेंड हो गया है, यहाँ पे फिर उठ गया है और यहाँ से उठते हुए जा रहा है। मतलब कि कुल मिला के कर्ली जैसा हो जा रहा है। इसलिए सबसे बढ़िया है कि फटाफट कटवा लेते हैं, थोड़ा छोटा ही रहेगा, सही रहेगा। लेकिन इस तरीका का नहीं लगेगा, इस तरीका का देखने में भी अच्छा नहीं लगता है और ऐसे भी मतलब कि बेकार लगता है कुल मिला के। तो इसलिए जाते हैं फटाफट से कटवा लेते हैं, उसके बाद अच्छा लगने लगेगा। तुरंत हड़प लेना, तुरंत हड़प कुर्सी ले लीजिए मेरे पत्ती। वो तो करने भाग गया है, तुमको बैठना था कुर्सी ना लेके। हम बाल कटाने जा रहे हैं। चीकू 2 रोटी इधरों भेज देना, हम भी खाएंगे। बेलना हटिए दीजिए, आँख भराएगा, आँख भराएगा। हम नहाएंगे ना, कोई दिक्कत नहीं है पापा। नहीं कोई दिक्कत नहीं है। गंदा कितना हो गया है गाड़ी। अरे इतना साला धूले उड़ता है। पहले तो तेले रहता था, अब तेल नहीं रहता। पहले तो खाली तेले मिलता था जाते थे तो ग्रीस गिरल। हाँ इसीलिए अब धूले उड़ता। गाइस फिलहाल अभी मैंने बाल कटवा लिया है और फिर मैंने सोचा कि टोटो छोड़ो फालतू का, पैदल ही आ जाते। तो फिलहाल पैदल ही जा रहे हैं घर, क्योंकि इधर ही पास में ही कटवाने गए थे इस कारण से। तो फिलहाल अभी घर पहुंचते हैं, उसके बाद फिर मैं आप लोग को दिखाता हूं कि कैसा कटा है और बताना कि कैसा लग रहा है। तो चलो फिलहाल चलते हैं अभी घर पे। तो भाई अभी फिलहाल आ चुके हैं। तो अब चलो चलते छत पे, क्योंकि सब लोग छत पे ही होंगे इसलिए। नहा के आओ, काला चल आया है। जा रहे जा। पूरा घर घूमेगा नहीं है, कपड़ा इधर उधर खोल के नहीं रखेगा। देखो कैसा लग रहा है। देखें
हम थोड़ी बनवाए देखें। हाँ रे केक लिया पूरा टकला बन गया रे। कहाँ कटाया? पापा कटवाए हैं, वहीं पे थे पापा। बोल दिए जाके हमको दूसरा कटवाना था। देखे पापा की बोले जाके देखे पूरा छोटा कर दे रहे के लिए। ऐसे कौन ना रे बैठेगा तब ना। दही रखा हुआ है, लगा लो बाल में। चलो ना तो दे दो। सब ढीला रूसी निकल। चलो ना चलो। उसे मिला लेना। चलो ना तो। हमको भी नीचे जाना पड़ेगा। तो नहीं हमको नहीं पता कहाँ रखा है, फिर हम फ्रिज में रखा हुआ तो है। सब जगह हम बाल बाल कर देंगे। इसलिए चलो तुम भी। चलो कुछ जब लेके आते हैं तब। ठीक है। दवाई पिलाता है उससे जब केक ले आता हमको सर्दी हम भी नहीं पी सकते हैं। ये अपन खाली भांग लगाता है कि चिकवा के देखा तो है मुड़ेगा। बाजार जाता हो तो दुकान में देखता नहीं होगा। अब लेके आते हैं ठीक है ना। हल्दी जल्दी लाओ तो। इतना झड़कता है रे। कौन चीज? ये है कौन चीज रे? इतना गर्म कंठ में लग रहा है। ठंड है, ऊपर से ठंडा का मौसम में ठंडा चीज पी रहे हैं, उसके ऊपर से कोका कोला पी रहे हैं तो लगेगा ही। अरे बाप रे बाप, ठंडा लग रहा है, माने जलन टाइप का दे रहा है। हाँ तो देगा ही, आदत उतना दिन से नहीं ना पिए, ऊपर से अभी ठंडा है ना। कौन चीज है? कोको कोला है। हाँ जगाइए अच्छा सा। लग रहा है, एक घुट दीजिए ना। गला में लग रहा है। देखो ना पी के लगा, हमको लग रहा है। हमको हिचकिए आ जाता है। गिलास पीना है? पिएगी? दही पिएगी? पिल्लू ने नहीं रे। सर्दी है, सरल दही लगाना पड़ेगा। तुमको सर्दी ना है? सुर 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 कर रहे हैं, पी रहे। बस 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 बस। अब क्या बस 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 बस? टॉनिक है, पी लो। टॉनिक समझ के पियो, कफ सिरप। कैमरा बंद करो। सोचो हम कफ सिरप पी रहे हैं, कल मेरा सर्दी चंगा हो जाएगा। पता है उस बार जब आपका तबीयत खराब हुआ था उस दिन नहीं पिए थे कैंपा, उस कारण से हुआ था। उस दिन कोल्ड ड्रिंक पे पिए थे यहीं पे बैठ के। ये देखिए ना, ये देखिए ना, ये देखिए ना, इसको देखिए ना। वही तो दिखवा रहे, देखो तो नहीं। फुफुंदी लग गया है। नहीं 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 नहीं, किनारे किनारे फुफुंदी पूरा लग गया। हाँ किनारे साइड साइड करे लगाइएगा। किनारे किनारे तो लगी गया क्या है। लगाएगा? तुम लगाएगी? हमने लगाएंगे, ये लगाएगा। हाँ तो लगा दो। पकड़ो, किसको पीना है? हम पीवे नहीं किए हैं। जलेबी आप भी पीजिए। अब हम न पियेंगे, बहुत पी लिए। हम अब पियेंगे तो पता नहीं सर्दी बढ़ जाएगा लगता है। लेकिन हमारा सर्दी था, हम कोई चीज वर्जित किए, सब चीज पीते गए। अभी तो सुर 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 करते रहते हैं। सुर करते हैं पर हाँ उतना नहीं है।